يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم صدق الله العظيم. سورة لقمان کی آیتیں ہیں الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں. یہ آیتیں ایک محکم حکمت والی کتاب کی، پکی کتاب کی آیات ہیں، ہدایت ہیں اور رحمت ہے نیک عمل کرنے والوں کے لیے. کون ہیں نیک عمل کرنے والے؟ جو نمازوں قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور آخرت پر پورا یقین رکھتے ہیں، ایسے لوگ ہی اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے. اور لوگوں میں یہ تو ایک اللہ کی بات ہوئی، ایسا بھی ہے جو خرید کر لاتا ہے کھیل کی باتوں کو تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دے بغیر علم کے، اور اللہ کی راہ کو مذاق کرے. ایسے لوگوں کے لیے ذلت والا عذاب ہے. جب ہماری آیتیں سنائی جاتی ہیں تو منہ پھیر کر چلا جاتا ہے تکبر کے ساتھ، گویا کہ اس نے سنا ہی نہیں، اس کے کانوں کے اندر جو ہے اس کے دونوں کان گویا بہرے ہیں، بس آپ اس کو دردناک عذاب کی بشارت دیجیے. تو یہاں جو ہے اور لوگوں میں کوئی جو خرید کر لاتا ہے کھیل کی باتیں، لہو الحدیث، حدیث یعنی بات، لہو نے کھیل کی باتیں، کھیل تماشے جو ہے نا، پہلے فلم تھے، اب فلم کے ہاتھ میں جائے گا، پھر پہلے فلم جاتے جانا پڑتا تھا، وہاں اب جانے کی ضرورت نہیں، ہاتھ میں فلم آ گئی، بیٹھ دیکھ لیتے بیٹھے رہو. لہو الحدیث کے متعلق ہر وہ چیز، ہر وہ شغل جو ذکر سے من السمرتی، من السمری والزاہقی والخرافات والغنا وغیرہ، سب چیزیں، یعنی لہو الحدیث ہر وہ چیزیں جو اللہ کی عبادت سے، اس کی یاد سے اٹھانے والی ہو. فضول قصے، ہنسی مذاق کی باتیں، واحیات مشغلے، گانا بجانا. نظر بن حارث جو کفار کا سردار تھا، بغیر تجارت فارس ہو جاتا تھا، تو وہاں سے عجم کے قصے اور تواریخ خرید کر لاتا تھا اور قریش سے کہتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم کو عاد اور سمود کی قصے سناتے ہیں اور میں تم کو رستم و اسفندیار اور شاہان ایران کی قصے سناؤں گا. بعض لوگ کہ اچھے قصے بلند ہو جاتے تھے، اس کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے. اس نے گانے والی ڈونڈی خرید رکھی تھی، جس کو دیکھتا ہے کہ اس کا دل اسلام کی طرف جھکا ہوا ہے، کہتا اچھا اسے گانا سناؤ، کہتا کہ اسے کھلا پلا اور گانا سن. پھر اس شخص کو دیکھتا تو کہتا کہ اس سے بہتر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے ہیں، اس کی طرف انہوں بلا رہے ہیں، اس سے بہتر یہ ہے نماز پڑھو، روزہ رکھو، عید جان مارو، یہ سب چیزیں. ہاں تو بہرحال وہ اس زمانے کا شان نزول تھا، لیکن مفہوم تو بالکل عام ہے. ہر وہ چیز جو اللہ کے رسول انسان کو دور ہٹائے، سب جو اللہ الحدیث ہے. تو آج جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں، بیٹھے بیٹھے ہمارے سامنے آ گئے، لوگ گھنٹوں دیکھتے بیٹھے تھے، مجھے تو معلوم نہیں کیا دیکھتے ہیں، مجھے معلوم نہیں. اچھی چیز بھی اس میں، ہاں اچھی بھی ہو سکتی ہے، بری بھی ہو سکتی ہے. جو ایسا کھیل جو کسی امر واجب کو فوت کرنے والا نہیں، کوئی شرعی مسلک کے لیے اس کو اس میں نہ ہو اور مباح ہو، لیکن لا یعنی ان کے خلاف اولا ہے. گھوڑ دوڑ، تیر اندازی، نشانہ بازی، چونکہ متعدد اغراض اور مسائل شریعہ کے مشتمل ہیں، ارے کام آتے ہیں نا، تو یہ سب چیزیں جہاد میں سب کام آنے والی چیزیں ہیں. اس لیے لہو باطل سے مستثنا ہے. غنا اور سما کا مسئلہ وہ الگ ہے، جو بزرگان دین سنتے تھے وہ تو
दुनिया से छोड़कर छोड़ गए थे वो लोग, वो लोग सुनते थे। जो शख्स घना की तहकी वहाँ रूहल माने में देखो लेकिन तो घना ये लोग वो थे सुनने वाले, आम लोग नहीं थे। मालूम दुनिया से जो बिल्कुल होके जो है सिर्फ अल्लाह की मौत में समाई गई थी, वैसे लोग सुनते थे। अवाम के लिए जायज़ नहीं सुनना। जिसका नफ्स मर चुका है उसके लिए जायज़ है, एक लफ्ज़ में कहना है। जिसका नफ्स मर चुका है वो लोग सीमा सुन सकते हैं। सीमा के माने सुनना, क्या सुनना? अच्छे अशआर। उससे अल्लाह की मौत में इजाफा होता था उनको सुनकर। वो बुजुर्गान ऐसे थे कि वो सुनने के बाद अल्लाह की मोहब्बत में जो है इजाफा होता था, और कभी तो जो है बिल्कुल बेहोश हो जाते थे, कैफियत तारी हो जाती थी। बहुत सारे वाक्यात हैं। मसले गिनाओ की तहकीक शरे बसत के साथ रूहुल मानी में देख लो। जो गुरूर तकबर से हमारी आयतें नहीं सुनना चाहता, बिल्कुल बहरा बन जाता है, उसको जो है छोड़ दो, उसके लिए दर्दनाक अजाब है। तो इस किताब से फजाइल हिफाज कुरान से ये बात नहीं आई थी शायद, नहीं कितने ना अलग अलग टाइप से लिखे हो। यासीन पढ़ने से हर बुराई दूर हो जाती है, हर हाजत पूरी की जाती है, ये आई थी की बात नहीं है। ऐसा सिर्फ बात है कि कुरान में कैसी सूरत है जो अपने पढ़ने वालों की सिफारिश करती है, उसके सुनने वाले से सिफारिश, सुनने वाले की बख्शिश की जाती है। सुनो वो सूर यासीन है, इसका नाम तौरात में मुअम्मा है। या रसूलल्लाह मोहम्मा क्या माने? और मैं सोच अपने पढ़ने वाले को दुनिया की भलाई पहुंचाने में खूब आम है मोहम्मा के, मैं आम आम से है मोहम्मा जो लफ्ज है, आम है, खूब आम है और जामे। इसने आखिरत की उनकियां दूर की कर दी। इस सूरत को दाफिया और काजिया पुकारा जाता है, ये भी है उसके माने दूसरे, दफा करने वाली और फैसला करने वाली। अल्लाह के लोग इसका क्या माना है? दाफिया और काजिया, अपने कारी से हर बुराई को दफा करती, और इसकी काजी यानी पूरा करना, हाजत को पूरा करती। इसको पढ़ा, इसको 20 हज के बराबर सवाब मिलेगा। जो इसको सुने, इसको अल्लाह के रहमे 1000 अशरफियां खराब करने के सवाब मिलेगा। जो इसको लिख कर पी ले, इसके पेट में ये सूरत 1000-2000 नूर, 1000 यकीन, 1000 रहमत, 1000 शफकत, 1000 हिदायत दाखिल करेगी, और हर बीमारी और कीने से इसको छुटकारा दिलाएगी। ये कल नहीं पढ़े थे उन्हें? सूरह यासीन में 10 किस्म की अजीम शान बरकत है। अनलीन रजी अल्लाह तआला अन्हु एक कंजुल माल की थी, काल कल रसूल सल्लम। तो कंजुल माल के लिखने वाले अली, तो जो है रमजान की जो है 27 तारीख थी, अल्लाह के रसूल की ज़ियारत हुई। तो अल्लाह ने पूछा, उन्होंने सबसे अल्लाह के रसूल सब में कौन जो है अफजल है? तो कहा तू है बोले इधर, तो उनके लिए किताब है कंजुल माल। अली रजी अल्लाह तो 46,000 हदीसें उसके अंदर है, 46,000 तमाम हदीसों को कवर किया उसने। कल अल्लाह ने इधर दिल से फरमाया, इकरा यासीन, यासीन पढ़ा करो। फिर नफी यासीन अशरु बरकात, इसमें 10 बरकतें। मा करा जायुन इल्ला शबीर, जो भी भूखा है पड़ेगा तो सहर हो जाएगा। वमा करा जमानिन इल्ला रवि, जो भी प्यासा पड़ेगा सहर हो जाएगा। वमा करिए, जो बहरना पड़ेगा उसको कपड़ा पहना दिया जाएगा। वमा कर अजगुन, और कोई गैर शादी पड़ेगा इसकी शादी हो जाएगी। वमा कर खाइफुन, और जो कोई खौफ ज्यादा पड़ता है तो उसको इल्ला अमीन, उसको अमन हासिल हो जाएगा। वमा कर मसजूनुन, और कोई कैदी पड़ता है रास तो वो छुटकारा पाएगा। बहुत से लोगों को हमारे कैद में डाल दिया है मालूम है।
नेशनल फ्रंट ऑफ इंडिया का जो आए थे वो बताए थे हमारे कितने लोग डाले हैं, हम लोग कोशिश करके बेल पर छुड़ा रहे उनको, तो कोई है तो उनको कैसे बताना मालूम नहीं। सो जैसे पढ़ा कर देंगे क्या करते हो बैठ के, बैठ क्या करते हैं, सूर्यासन पड़ा कर दे इंशाल्लाह जरूर बाहर निकलेंगे। उन्होंने खुद जो है क्या करके पकड़े पकड़े मस्जिद पर झंडा लगा के, भगवान झंडा लगा के जो है, अरे किसी को भी गुस्सा आएगा नहीं, वही नेचुरल बात है, पुलिस की निगरानी में हुआ काम हो सब। फिर गुस्सा आके उन्होंने पुलिस को किया, वो किया पुलिस की बहन हुई कि किसी को भी होता फितरी बात है, अब घर पर कोई करके फिर उल्टा उनको पकड़ पकड़ ले आ रही था मुस्लिम को। जो कैदी पढ़ता है वो बड़ी हो जाता है, जो मुसाफिर पढ़ता है इसकी इस पर मदद कहती है, जो कर्जदार पढ़ता है इसका कर्जदार हो जाता है, जो किसी गुमशुदा जिसके पढ़ता है इसको पा लेता है, किसी करीब उम्र के पास पड़ेगा तो इस पर निजा की तकलीफ आसान हो जाएगी। बेशक सूरह यासीन मुदावत यानी पाबंदी के साथ पढ़ता रहेगा, बस रात को पड़ेगा मामूल बनेगा, फिर रात में मर जाएगा तो शहीद हो जाएगा, शहादत का दर्जा मिलेगा उसको। यासीन मां साफात आगे की उसके आगे दूसरी सूरह साफात। इब्न अबी दाऊद ने फजाइल कुरान में इब्न नज्जार से अपनी तारीख में नहसल में इब्न सईद ने वरदानी के जरिए जहाक से उन्होंने इब्न अब्बास से ये अल्लाह के इरशाद के जो शख्स जुमा के दिन सूरह यासीन सूरह पढ़ेगा अल्लाह से दुआ मांगेगा अल्लाह इसको जरूर सवाल पूरा करेगा। फजीलत खवातीन साफ़ात मस्जिद के इख्तिताम पर सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत की आयतें, कयामत के दिन बहुत ऊंचे पैमाने पर अजर हासिल होगा पढ़ने वालों पर, पढ़ते हैं सूरह साफ़ात की आयतें, सुभान अल्लाह पाक है। सुभान रब्बिक पाक है तेरा रब, रब्बिल इज्जती जो इज्जत वाला है, अम्मा यसिफून उससे ये लोग जो उसकी सिफात बयान करते हैं शिर्क वगैरह जो करते हैं लोग उससे अल्लाह ताला पाक है। वो सलामुन अलल मुरसलीन और सलाम है सलाम को रसूलों पर उसके भेजे और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और सारी खूबियाँ उसको हैं जो सारे जहां का परवरदिगार है। जो तीन आयते हैं इस पर अक्सर जो है दुआ वार खत्म करते हैं, करना चाहिए। मस्जिद के इख्तिताम पर पढ़ने को कयामत के दिन बहुत ऊंचे पैमाने हासिल दिया जाएगा। तो रवाशोबी ने शैबी ने कहा या रसूलल्लाह सल्लम मन सर अल्लाह कुछ ने फरमाया अई युक्ताल बिल मिक्याल अल औफा इन अल अजरी यौम अल कियामती فَلْيَقُلْ آخر مَجْلِسِ هِنَ يُرِيدُ أَنْ يَقُومُ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ سَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ تو یہ جو ہے تفسیر قرطبی کی حوالہ ہے۔ شیبی نے نقل سے نقل کیا جس شخص کوئی بات پسند ہو کہ اس کو قیامت بھرپور اجر دیا جائے بڑے پیمانے سے اجر دیا جائے تو مجلس کے اختتام پر جب اٹھنے کا ارادہ کرے تو تین آیتیں پڑھا کرے۔ सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जती पाक है तेरा रब जो इज्जत वाला है, इज्जत वाला रब है, अम्मा यसी इज्जत के माने पूरी ताकत कुव्वत रखने वाला है, इज्जत के माने अम्मा यसीफून जिससे ये लोग उसकी तरफ मंसूब कर रहे हैं यानी जो लोग कमजोरियां मंसूब करते हैं अल्लाह की तरफ, शिर्क करने वाले लोग शिर्क कमजोरियां मंसूब करते हैं तो ये उससे फरमाया जा रहा है, कोई भी आयब उसकी तरफ मंसूब नहीं कर सकते अल्लाह की तरफ। वो सलामुन अल मुरसलीन और सलाम हो उसके भेजे रसूलों पर, वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और सारी तारीफें अल्लाह के लिए सारे आलम का परवरदिगार है। फजीलत सूरह ज़ुमर और सूरह इसरा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुमर और इसरा पढ़े हुए न सोते थे, अरे आयशा
رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا ینام حتی یقر الزمر و بنی اسرائیل, اللہ کے رسول سوتے ہیں جب تک سورۃ زمر و بنی اسرائیل نہیں پڑھ لیتے. فضیلت ایک آیات, قل یا عباد الذین اسرفوا ما احب لی دنیا و ما فیہا بحضر آیات ہے, یا عباد الذین اسرفوا لا انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ. تو یہ سورہ زمر کی آیات ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ او میرے بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا, اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. قل یا عباد الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ, کیونکہ اس امت سے اس آیت سے جو ہے گناہ گاروں کو بہت بڑی ہمت ہوتی ہے, ہمیں گناہ کر دیا چلو میں شیطان مایوس کر دیتا ہے, اللہ کی رحمت سے امید ہوتی ہے انہیں گناہ چھوڑ کے پھر سے راستے پر آتا ہے, ایسے گناہ کریں ہمارا کیا ہے. تو بہت سے لوگ جو ہے جب ایمان اسلام قبول کرنے آئے تو وہ اللہ کو بولے لگو کہ میں چیزیں گناہ کرتے ہیں, ارے اللہ سے معاف کر دیتا, کہ تم کو عالم نہیں اسلام سے سارے گناہ تمہارے پاک ہو جاتے ہیں, تم بہت خوش ہو گئے لوگ اسلام لانے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, ہجرت کرنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا مجھے پوری دنیا بھی اس کے بدلے, دنیا اور اس کا سامان مل جائے تو مجھے پسند نہیں صحت کے بدلے, کیونکہ آپ یہ چاہتے تھے کہ لوگ سب لوگ اسلام قبول کر لیں, یہ تھا اس لیے مجھے بات پسند نہیں کہ مجھے صحت کے بدلے پوری دنیا اور اس کا پورا سامان مل جائے, بلکہ اس کے مقابلے میں یہ آیت بہت محبوب ہے. اللہ تعالیٰ کیا کریں, اے میرے بندوں کا رام گناہ گر بندوں کو اپنے بندے, اے میرے بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا, یقین اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, واقعی بڑا بخشنے والا اور بڑا مہربان ہے. تو جو ہے دنیا میں جب تک ہے سارے گناہ معاف, لیکن مرنے کے بعد جو ہے کفر و شرک والا گناہ معاف نہیں ہوگا, یاد رکھ, لیکن دوسرے گناہ وہاں بھی اللہ تعالیٰ معاف کریں گے. تو معاف کرتے کر گناہ کرنا یہ بہت بڑی کیا کہنا چاہیے نادانی ہے, معاف کرتے ہیں کہ گناہ جو ہے یا کا و مغفرات الذنوب, اللہ تعالیٰ عائشہ سے بول رہے ہیں یا کی مونس کا سگا عائشہ سے بول رہے ہیں وہ مغفرات الذنوب, اے عائشہ تو معمولی گناہ مغفرات کے معنی جس کو معمولی سمجھتے ہیں اسے بھی بچنا, فینا للہ طالبا, پوچھو گی وہاں بھی چھوٹے گناہ سے بھی, تو اس لیے چھوٹے گناہ بڑے گناہ سب چھوڑ دو, کیا کریں گے پوچھی تو اس کے بعد وہاں. تو دو گناہ جو ہے جو ناقابل معافی, کتنی بار سمجھانے کے بعد بھی لوگ اس کو چھوڑنے تیار نہیں, کفر والا گناہ اور شرک والا گناہ. اس لیے بولتا ہوں ہمارے مجلس میں کم سے ملتا تو سیکھ لو کفر کا گناہ اور شرک کا گناہ چھوڑ. تو کفر کے تعلق سے جو ہے ہماری کتاب میں ایمان اور کفر اس میں ہے, کیا بات سے آدمی کافر ہو جاتا ہے. شرک کے تعلق ہونے بہت بار بار آپ کو بتایا کہ اللہ کی ذات میں شرک ہے, اللہ کے صفات میں, اللہ کے اختیارات میں, اللہ کے حکم میں شرک, یہ بھی بہت بار بار آئی. دو قسم کے گناہ سے بچ جائے گا انسان, تو باقی گناہ کیا کریں گے, باقی گناہ یہ ہوں گے تو اللہ تعالیٰ معاف کریں گے ایک بات, یا سزا ہوگی, لیکن ایک نگدی تو جہنم سے نکلنا ہوگا. بندوں کی حقوق کا معاملہ سخت ہے, کسی کے دو پائی لیا تو 700 نمازوں کا ثواب دینا پڑے گا, دو پائی لیا ہے تو. اب یہاں تو ہزاروں بغیر بکر لیا لاکھوں روپے حرض کیا کریں گے, دینے کہاں ہے ہمارے پر, کہیں ہونا ٹرانزیکشن کی ہونے والا, نیکیوں نے بدیوں میں ہونے والا ہے, کہاں سے دے گا بندہ, جاؤ جہنم میں جاؤ اس کے لیے. اب وہ جو آدمی کیوں معاف کرے گا, وہ مطالبہ کرنے والا کیوں معاف کرے گا, اللہ میں تو دلا اب یہاں جتنے پیچھے ڈبا لے نہیں دلا کیا کرتا. تو بہرحال جو ہے وہ معاملہ بہت سخت رہے. وما قدر اللہ حق قدر, یہ بھی اس کی آیت ہے سورہ زمر کی, سورہ زمر کے آخر تک نو آیتوں کو سن کر رونے والوں کی جنت کی خوشخبری ہے. انہوں نے انی قاری علیکم آیات من آخر الزمر فمن بقا منکم وجبت الجنت ومن لم یبکی فلیتباقی فقرہ وما قدر اللہ کا قدر ہی
الى اخر سورتي. قدر اللہ قدری اور انہیں اللہ کی قدر نہیں جانی جیسے جاننا چاہیے. اللہ کے ساتھ صفات ہمارے اخلاق سے بہت اونچا ہے, ہم کتنا بھی سمجھنے کی سمجھنے کی بات نہیں. والارض زمین قبضت ہو یوم القیامت, زمین اس کی مٹھی میں ہوگی اللہ. والسماوات مطویانات, سارے آسمان جو ہے لپٹے ہوئے ایک دانے آتے ہوں گے اللہ. سبحانہ و تعالی, اللہ تعالی پاک ہے اور بہت بلند ہے جس سے اللہ کی سیٹ حیران ڈو. ونفق فی السوری, اور جو ہے سور پھونکا جائے گا. فصعیقہ من فی السماوات, جو جتنے میں سب جو ہے بے ہوش ہو جائیں گے. پہلے سور کے بعد, پہلے سور کے بعد ون فی الارض الا من شاء, سب ختم ہو جائے گی. سم ونفق فی, دوسرا سور پھونکا جائے گا. دوسرا سور پھونکا جائے تو فاذا ہم قیام ینظرون, سب کھڑے ہو جائیں گے دوسرے سور کے بعد. واشرقت الارض بنور ربها, اور زمین چمکنے لگے گی اپنے رب کے نور سے. وزی الکتاب, اور کتاب اعمال نامہ رکھ دیا جائے گا. وہ جی بن نبی, نبیوں کو بلایا جائے گا, تمہیں سب ڈیوٹی تمہارے برابر پہنچانے کی کریں کہ نہیں بلاؤ. وہ جی نبی نے وہ شہدا, پھر نبیوں کے بعد نبیوں کا انجام دینا شہدا یعنی علماء ان کا کام. فیصلہ کیا جائے گا, کچھ ظلم نہیں کیا جائے گا. وفیت کل نفس ما عملت, ہر انسان کو پورا پورا بدل جائے جو عمل کیا ہے. وہ عالم و بما, اللہ جانتا ہے جو عمل کرتے رہے. اتنا کرنے کے بعد پھر کیا ہوگا, دو گروپ ہو جائیں گے. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا حتی اذا جاؤوا وفتحت ابوابها قال لهم خزنت عالم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم ھذا قالوا بلا ولكن حقت كلمة العذاب للكافرين قيل ادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها وبئس مثوى المتكبرين. تو گروپ جائیں گے تو ہاکے جائیں گے جو لوگ جہنم میں جانے والے ہیں. ایک گروپ جاؤ یہاں تک کہ جو ہے جہنم کے دروازے پر پہنچ جائیں گے, دروازے کھول دی جائیں گے. جہنم کے دروازے ان کو کہیں گے کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے, اللہ کی آیتیں سناتے ہوئے, تمہارے رب کی آیتیں سناتے ہوئے تم کو اس دن سے بارے میں ڈراتے ہوئے نہیں آئے؟ ہاں آئے تو تھے, بھلا کیوں نہیں. لیکن اللہ کے حکم کا عذاب جو ہے جو کافروں کو ہونا تھا وہ ہم پر ثابت ہو گیا ہمارے انکار کرنے کے سے. تو کہا جا قیل ادخلوا, داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازے میں ہمیشہ رہنے کے لیے. وبئس مثوى المتکبرین, کیا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. یہ گروپ. دوسرا گروپ وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا, اور ہاں کے جائیں گے تقوی ڈرنے والے لوگ, متقی لوگ, اپنے رب سے ڈرنے, متقی جو اپنے رب سے ڈرنے والے تھے جنت کی طرف گروہ میں. حتی اذا جاؤوها, یہاں تک کہ جنت کے پاس آئیں گے دروازے کھلے پائیں گے. فتحت ابواب قال لهم خزنتها, اور وہاں کے دروازے کہیں گے سلام علیکم, تم پر سلامتی ہو. طبتم, تم بہت پاکیزہ لوگ ہو. فدخلوا, فدخلوا جنت میں داخل ہو جاؤ. خالدین, ہمیشہ رہنے کے لیے جنت میں داخل ہو جاؤ. وہ کہیں گے الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ, سب شکر اللہ تعالیٰ کا ہے اس نے ہم سے سچا وعدہ کیا. وورثنا, ہم کو وارث بنایا جنت کی زمین کا. نتبوؤ من الجنۃ حیث نشاء, جہاں چاہے جنت میں ہم جو ہے اپنا مقام حاصل بنا سکتے ہیں. فنعم اجر العاملین, کیا ہی اچھا اجر ہے عمل کرنے والوں کا. یہ تو ادھر ہو جائے گا, ایک گرو ادھر جائے گا, ایک گرو ادھر جائے گا. جانے کے بعد وتر الملائکۃ حافین من حول العرش, آپ دیکھیں گے فرشتے گھیرے ہوں گے عرش کو, انہیں اللہ تعالیٰ کے عرش گھیرے ہوں گے. یسبحون بحمد ربہم, اللہ کی پاکی بیان کرتے ہوئے, اپنے رب کی پاکی بیان کرتے ہوئے. وقضی بینہم بالحق, فیصلہ کیا جائے گا, حق سے فیصلہ کیا جائے گا. اور لاسٹ, آخری بات کیا ہوگی, وقیل الحمد للہ رب العالمین, کہا جائے گا ساری تعریف پروردگار کر کے, سارے جہاں کا پروردگار ہے. تو جو ان آیتوں کو پڑھتے وقت روئے گا تو اس کے لیے جنت کی خوشخبری ہے.
कंतुलो मांसे लिखा फजीले दे सुबहाना सुबहाना अलसी सकरना खा जाए ये इसके आए थे सुबहाना जी सकरना जा आजा मकला लो मुर करे सूरे सुबान लिए सखन लगते में जुखुरुत में सुबान लजी सकर ना जाओ मा को नल हो मुकरी नहीं कर यानी सवारी पर चढ़ जाओ जुखुरुत में आते हैं सूर्य शोरा हुआ देख रहा हूँ कहाँ सईद बिन मंसूर तो कौन से कौन कौन बोले हुए तो सब लिखे हदीस के हवाले थे अबू दाऊद तिरमिजी नसाई इब्न कहके एक मरतब अली रज़ी अल्लाह सामने सवारी पेश की गई ऊंट आपने कदम रखा तो बिस्मिल्लाह पढ़ा फिर सवारी पीठ पर बैठकर और तो अल्हम्दुलिल्लाह तीन बार पढ़ा फिर तीन मरतब अल्लाह अकबर पढ़ा तीन मरतब सुभान अल्लाह पढ़ा वो जात पाक ने इसको सवारी को हमारे ताबे कर दिया हम तो इसको काबू में करने वाले नहीं थे और हम आपको फिर लौट कर जाना है तू पाक है तेरे सिवा मबूद नहीं मैं अपनी जान पर जुल्म किया है मेरे गुनाह को बख्श दे क्योंकि तेरे सिवा गुनाह को बख्श नहीं सकता फिर आप हंस पड़े तसप्पड़ को दुपटिए कह सकता बिस्मिल्लाह बोले अल्हम्दुलिल्लाह बोले अल्लाह को बोले फिर तो आयत पढ़े पढ़ को हंसे क्यों नहीं अल्लाह का लगता करते थे कैसा फॉलो करते थे वो कर को हंसे हो ना हंसते सब लोग पूछे तुम ऐसा क्यों करेगा हंसे क्यों सब कर आप हंस पड़े क्या कर क्या के अमीर मोमिन है सब अमीर मोमिन थे आप किस बिना हंसे मैंने अल्लाह का मतलब ऐसा किया था मैंने जैसा उन्होंने किया था मैं वैसा किया मैंने अल्लाह का रसूल आप किस मैं पूछा ना आप किस बात पर हंसे और मैं अल्लाह ताला अपने बंदे पर ताजुब खुश होने की वजह से बंदा कहता है ऐ रब मुझे बख्श दे ये कह रहे ना आखिर में तो यकीन है कि माबूद है उसका उसी गुनाह को माफ करने वाला है मेरे बंदे को यकीन है कि इसकी सिवा को मेरे जबकि माफ नहीं कर सकता तो अल्लाह को जो है बताए अल्लाह माफ कर देता उसी गुनाह फजीलत सूरह दुखान जुमा की रात है पढ़ने में अखरज इब्न मरदूदिया ने निकाला है ये अखरज हदीस अनबी उमर रजी अल्लाह तआला से अल्लाह ने फरमाया जिसने हामीम दुकान जुमा की रात पढ़ी या जुमा के दिन या रात पढ़ी जिसने जुमा की रात जुमा के दिन हामीम पढ़ी इसके लिए जन्नत पे महल तामीर किया जाएगा हामीम सबा की फजीलत एक हदीस में रखा जिस का एक फल है और कुरान का फल हामीम वाली सूरतें तो सात सूरतें हामीम वाली सूरह मोमिन से शुरू होती हैं
पहली सूरह हामीम की सूरह मोमिन, सूरह मोमिन के बाद जो है दूसरी सूरत सूरह हामीम सजदा, दो। उसके बाद सूरह शोरा, तीन। सूरह शोरा के बाद सूरह ज़ुखरुफ़, सूरह ज़ुखरुफ़ बोले दर पर, पांच। उसके बाद सूरह जासिया, सूरह जासिया छह। उसके बाद सूरह अहकाफ़ सात। ये क्या है, के बारे में क्या फरमाए? कुरान का फल हामीम अली सूद, खूबसूरत सब शादा बहम मरबूत बागात, जो शख्स जन्नत के बागात में चलना चाहे वो हामीम को पढ़ ले। दूसरी हदीस में चाहता है कुरान में हामीमों की मिसाल कपड़ों में मुजयन नक्श की निगाह दी है। ये दोनों हदीसें सालवी नकल तफसीर कुरतुबी में है। सूरह फतेह की फजीलत, رواه الحافظ السلفي بإسناده عن مسعود قال بلغني عن من قرأ أول ليلة من رمضان إن فتن لك فتن مبينة سورة فتح. جو شخص رمضان کی مبارک کی پہلی رات کو نفل نماز میں إن فتن لك پڑے گا پورے سال آفات سے محفوظ ہو جائے گا. اب تو گزر گیا نا، گزر گیا، پھر آئندہ انشاءاللہ پڑھو. जो शख्स सूरह फतह पढ़े उसको इस पर सवाब दे के गोया इन लोगों में से जिन्होंने सुलह हुदैबिया में दरख्त के नीचे अल्लाह को तबड़ा सवाब दिया जाएगा उसको। अल्लाह के रसूल ने जो बैत ली थी उस्मान रज़ी अल्लाह को भेजा था अल्लाह के रसूल के, जो भाई हम लड़ने के लिए नहीं, हम उमरा करने आए, छोड़ दो। तो ये बात खबर आई कि जो है उन्होंने उस्मान रज़ी को शहीद कर दिया है। अरे हमारे आदमी को शहीद कर दिया तो ये कैसी बात है? तो अल्लाह बोले हम उनसे लाजिम लड़ना पड़ेगा, तो आपने दर्द नीचे बैठ ली थी तो सुलह हुदैबिया के दर्द नीचे बैठ ली थी वो हजरात जो है बड़ा ऊंचा दर्जा होते हैं। एक तो जंगी बदर बनने वाले लोग बहुत बड़ा हजरत, उसके बाद हुदैबिया के नीचे जो बैठ की थी सुलह हुदैबिया में दर्द के नीचे जो अल्लाह के बैठ करने वाले तीन लोग हैं, कहाँ है वो लोग? अल्लाह तो जो है अपने हम लड़ेंगे उनसे, कुफार से जंग पर उन्होंने बैत की थी अल्लाह के उससे, इतना बड़ा सवाब मिलेगा इसको, सवाब बता होगा। फजीलत सूरह मुफस्सल, सूरह मुफस्सल मुफस्सल आते हैं असकाफ तानास, कुल 25 सूरतें हैं। एक हदीस कुरान शरीफ में गुज़िश्ता तमाम आसमानी किताबों का बदल मौजूद है बल्कि उससे भी बेहतर नेमुल अलावा। इससे जाहिर है इस कलाम की पाक खुशियत वो फजीलतें हैं जिनकी पहली किताबों में पता नहीं मिलती। इसमें वो सूरतें हैं, वो कलाम है जो पहली सूरत पहली किताबों में नहीं मिलता। अन वासला बिन वासलतुन रफ़, वासला ने इसको अल्लाह की तरफ रफा के मैंने उठाया, उठा किसकी तरफ? अल्लाह की तरफ। रफा के मैंने उठाना, उठाने की तरफ अल्लाह की तरफ। मरफू, मरफू ने इस बात को अल्लाह की तरफ पहुंचाया गया है, इसलिए बासला ने मरफू अल्लाह की रिवायत की है। मुझे तौरात के बदले में सबत तिबाल मिली, सबत तिबाल वो नहीं, बड़ी बड़ी सूरतें तिबाल के मैंने तवील की जमा तिबाल, बड़ी बड़ी सूरतें कौन सी हैं? सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, सूरह निसा सात। मुझे तौरात के बदले में सबे तिवाल मिली, जबूर के बदले में मेन 200 आयतों वाली सूरतें मिली, इंजील के बदले में मसानी मिली और मुफसलात सूरतों के जरिए मुझे सब पर फजीलत दी गई। मुफसलात जो है सूरह काफ से लेकर सूरह वन्नास तक। तो पूरी किताबों का खुलासा, फिर जितनी आसमान की सबका खुलासा आ गया।
कुरान पाक की सूरतों की चार तकसीम है, चार किस्में हैं। कलाम पाक अव्वल सात लंबी सूरतें हैं, सब अतवाल कहलाते हैं। सब अतवाल कौन सी? बकरा, आल इमरान, निसा, सूरह मायदा, अनाम, अराफ और अनफाल, मां बरात। क्योंकि इन दोनों सूरतों को सहाबा कराम मौजू मुशाहदत से एक ही सूरत कर देते। इन सूरतों की आयतें 200 या इनसे कुछ कम भी हैं। सिर्फ मायदा में 120 आयतें दरकत उमीन में से, मगर इसके खिलाफ क्यास बवजह नकल रिवायत के सब तवाल की शुमार किया गया है। इस तरह आगे उन्हें बस खिलाफ क्यास सूरतों को क्यास करें। इसके बाद सूरह यूनुस से सूरह कसस तक की 19 सूरतों में मीन कहलाते, यानी 200 मियतुन मीन 200, इनके आते 100 या इससे कुछ कम है, बेचें 100 ही उससे कम है। इसके बाद सूरतें अनकबूत से सूरह पता तक मसानी, जिनमें 80 ऐसे कुछ कम बेच आए थे। मसानी को समानी से लिया गया, मसानी ऐसा नहीं होना, मसानी के तभी क्या करना उनका, मसानी के मैंने दोहरे जाने वाली होती है, हम समानी 80 समानी के मैंने 80 मसानी को जो है कहाँ से लिया, को समानी से लिया गया, नीम को पहले लिया है और सा को पीछे कर दिया, इसके बजाय समानी के मसानी बन गए। इन सूरतों को सवानी भी कहा जा सकता है, सवानी भी कहा सकता है, यानी दीवार के बाद मेन है अवाइल है और ये सवानी। इसके बाद हुजरात से लेके सूरह नास तक कितनी 66 छोटी सूरतों को मुफस्सल कहा जाता है, जिनकी आयतें इससे कम है, इनको मुफस्सल कहते हैं, क्योंकि बहुत कम फासले से बिस्मिल्लाह आई है। मुफस्सल कहने की वजह यह है कि बहुत कम फासले से छोटी छोटी सूरतें एकदम बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, यहाँ कहा बिस्मिल्लाह शुरू हुआ तो अलीफ़लामिंग बिस्मिल्लाह सूरे आल इमरान तक था ढाई पारा। तो ये 66 सूरतें हैं जिनकी आयतें बहुत आयतें 80 से कम हैं, इनको मुफसल इसलिए कहते हैं बहुत कम फासले से बिस्मिल्लाह के जरिए से जुदाई की गई है। फसल के माने जुदा करना, फसल के माने जुदा करना, इसलिए मुफसल जुदा की गई, मुफसला इसलिए जुदा की गई। इस किस्म में दो सूरतें खिलाफ क्यास है, सूरह रहमान 78 है, मगर बवजह रिवायत जो है उसको इसी में लाया गया है, और सूरह वाकिया 96 है। अरे वो जरा ज्यादा है ना, लेकिन उसमें आ गई फिर भी बवजह सीमा बहुत सारी चीजें जो है पूरे उसूल पर नहीं उतरते, लेकिन ऐसा चल रहा है। बवजह सीमा और खिलाफ क्यास इनको जो है दाखिल किया गया है। फजीलत सूरह रहमान हजरत अली से अल्लाह के रसूल का इरशाद है कि हर चीज के लिए एक दुल्हन होती है, कुरान हदीस में तो जीनत का कोई है दुल्हन का तर्जमा दुल्हन किया है, और कुरान की दुल्हन सूरह रहमान है। हर चीज की एक दुल्हन होती है, तो यहाँ ऐसा है लेकिन हदीस के अल्फाज जो है जीनत होती है हर चीज की, और कुरान की जीनत अगर है तो सूरह रहमान है। सूरह हश्र 28 में पाते कायनात की हर चीज सूरह हश्र से पढ़ने वाले पर रहमत भेजती है और इसके लिए बख्शिश की दुआ करती है। कायनात की हर चीज, इस कायनात में जो कुछ भी है सब जो है जो सूरह हश्र पढ़ता है उस पर रहमत भेजते हैं और इसके लिए बख्शिश की दुआ करते हैं। तो अब ये तफसीर कुर्तुबी से लिया है। रवा इब्न अब्बास, इब्न अब्बास से अन रसूल सल्लम قال من قرأ سورة الحشر لم يبق شيء من الجنة والنار والعرش والكرسي والسماوات والهوام والشمس والقمر جنة جهنم عرش كرسي زمین آسمان کیڑے حوام کے معنی کیڑے والشمس والقمر والملائكة الا صلوا عليه واستغفروا فإن مات من يوم وليلة مات شهيدا। इब्न अब्बास से रिवायत अल्लाह ने फरमाया जो शख्स सूरह हश्र पढ़े जन्नत दोजख अरश कुर्सी आसमान चांद सूरज फरिश्ते गर्स कायनात की कोई चीज ऐसी नहीं जो इसके पढ़ने वाले के रहमत और मगफरत की दुआ न करते हो, अगर उस दिन या उस रात में फौत हो जाए तो शहीद होकर मरता है। अनस बिन मालिक से रिवायत है अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो शख्स सूरह हश्र पढ़ता है अल्लाह ताला इसके अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर देते।
सर पर हाथ रखकर लो अंजन हाथ कुरान पढ़ना मौत की सेहत बीमारी का शिफा है। अखरजुल खतीब अल बगदादी फी तारीखी अंबाना अबू नुई कौन बने उनको अंबाना अबू तैयब वो कौन बताए उसको यहां तक गए मोहम्मद बिन अहमद बिन यूसुफ बिन जाफर बिन मुकरी अल बगदादी उर्फ बि गुलाम शंबूज अंबाना इदरीस قرأته على خلف فلما بلغت هذه الآية لو أنزلنا هذا القرآن على جبل قال زي يدك على رأسك اپنا ہاتھ جو اپنے اس پر رکھ فإن قرأته على سليمان فلما بلغت هذه الآية قال زي يدك على رأسك فإن قرأته على الأعمش فلما بلغت هذه الآية इतना लंबा है कहां कहां से कौन कौन क्या क्या बोलते हैं ये सब लिखे होना सर अली वत्ता खुलासा नहीं लिखी। खतीब बगदादी ने अपनी तारीख में रिवायत किया है हमें हाफिज इब्न ने खबर दी उनको कौन बोले अबू तैयब बिन मोहम्मद बिन यूसुफ बोले उनको कौन बोले जाफर बिन गुलाम बिन शंबूज बोले उन्हें और उन्होंने इदरीस बिन अब्दुल करीम हद्दाद ने खबर दी कि मैंने खल्फ से कुरान पढ़ा जब ये आयत बलो अंजल ना हजर कुरान अल जबल अगर कुरान किसी पहाड़ पर नाजिल करते तो ये पहाड़ रेजा रेजा हो जाता काश से मुतसद जिन मिन फजीत अल्लाह तो उन्होंने कहा कि तो अपना हाथ अपने सर पर रखो मैंने सलीम से सुना सुलेम है सलीम नहीं सुलेम से सलीम से सुना जब कुरान पढ़ा जब के सामने कुरान पढ़ा तो जब बेच आया तो उन्होंने कहा कि अपना हाथ अपने सर पर रखो क्योंकि मैंने अमश ताबीम से जब उन्होंने मैं पढ़ा तो जब मैं इस आयत पर पहुंचा उनका अपना असर पर रखो क्योंकि मैंने यह बिन वसाब से सुना जब मैं इस आयत पर पहुंचा तो उन्होंने कहा अपना असर पर रखो मैंने अलकमा असफ से सुना ये ताबीम में से अलकमा और असद जब इनसे पढ़ा तो दोनों ने कहा कि तो अपना असर क्योंकि मैंने अब्दुल्ला मसूद से सुना तो अब्दुल्ला मसूद तो साथी कहाँ से कहाँ तक हैं सर उन्होंने पढ़े तो आखिर अब्दुल मसूद पास पढ़ा तो जब मैंने पहुंचा तो मुझसे कहा कि अब्दुल मसूद ने फरमाया कि तुम दोनों अपना हाथ जो है अपने सरों पर रखो क्योंकि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पढ़ा तो जब मैं इस आयत पर पहुंचा तो मुझसे फरमाया कि अपना हाथ अपने सर पर रखो अल्लाह ने फरमाया क्योंकि जब जिब्रील अलैहि सलाम मुझे आते कराए तो उन्होंने मुझसे कहा कि अपना हाथ अपने सर पर रखो सिवाय साम की हर बीमारी से आज शफा है साम के माने मौत के मौत की सर बीमारी की शफा है तो खवाती में हशर उसका आखिरी सूर्य हशर का आखिरी सा है ना वो अल्लाह वल्लजी ला इलाहा इल्लल्लाहु अल मुशहिदु वरमन वो अल्लाह वल्लजी ला इलाहा अल मलिक अल कुद्दूस सलाम अल उसके बारे में अब हुरैरा जो कहते हैं मैंने अपने खलील अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह के इस्म का इस्म आजम के बारे में पूछा अल्लाह के इस्म आजम वो अल्लाह का आजम मैंने बड़ा इस्म आजम अल्लाह का वो नाम जिसके से दुआ की जाती है दुआ कबूल होती है अब किसी खास को नहीं है फुल्लाह में कहते हैं कोई उसमें कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान में बोलते तो हर एक का अपना अपना ये तजुर्बा है तो अब यहाँ पूछ रहे हैं अब बुर्रा कह मैंने अल्लाह से इसमें आजम के बारे में पूछा तो फरमाया कि है वो बुर्रा तुम सूर्य हशर की आखिरी आयत को लाजिम पकड़ लो कसरत की तिलावत करो मैंने दोबारा किया तो मुझसे अल्लाह ने ही जवाब दिया तीसरी मरतबा आपने ही फरमाया अब वो कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी ने रात को या दिन को सूर्य की आखिरी आयत की तिलावत की फिर यह रात या दिन में इसकी जान का इंतकाल हो गया तो अल्लाह ताला ने इसको जन्नत वाजिब कर दी उसके लिए उसमें अल्लाह ताला की सिफात है फजीलत खमसा अवाइल सूरह तगाबुन हर नवमौलूद बच्चे के सर के पेच में सूरह तगाबुन की शुरू पांच आयतें अजाब अलम तक कंधा की भी होती हैं ऐसा बोल रहे हैं सूरह तगाबुन जो बच्चा ये पैदा होता है इसके सर के शकनों में और पेचों में
सूरह तगाबुन की शुरू की 5 आयतें लिखी होती हैं। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं يسبح لله ما في السماوات وما في الارض له الملك وله الملك وله الحمد। सारी चीजें जो कुछ आसमान जमीन में अल्लाह की पाकी बयान कर रहे हैं, सारी तारीफ अल्लाह के लिए है और सारी हुकूमत उसी की। वो वाला कुल चीज का गिरोह जिस पर कादिर है, वल अव्वल वल आखिर, वो खलकुम फमिनकुम काफिर, उसने पैदा किया कुछ लोग काफिर हो गए कुछ लोग ईमान वाले हो गए। वल्लाह बिमा तअमलून बसीर, अल्लाह सब कुछ देख रहा है तुम जो कर रहे हो। खलक समावात वल अर्ज, जमीन आसमान को उसने पैदा किया हक के साथ। वो सबर कुम फैसल, और तुम्हारी सूरत बनाई है तुम्हारी अच्छी सूरत बनाई, इसी की तरह तुम सबको लौट कर जाना है। वो इलैहिल मसीर, यालमु मा फिस समावाति मा फिल अर्ज, और जो कुछ जानता है अल्लाह ताला जो कुछ आसमान है जो कुछ जमीन है। वो यालमु मा तुसिरुन मा तुलिनु, जानता है जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। वल्लाहु अलीम बिज़ाति सुदूर, अल्लाह तुम्हारे दिलों के हाथ जानने वाला है। 3-4 अलम यातिक मनबोल जिन कफर मिन कबल, क्या तुम तुम्हारे पास उनकी खबर नहीं पहुंची उन लोगों की जो तुमसे पहले इनकार किया। वजाक वबाल अमरहिम, उसका अंजाम उन्होंने चखा, वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनके दर्दनाक अजाब है। तो ये 5 आयतें लिखी होती हैं, तो देखना हो बच्चे को। अब्दुल्ला बिन उमर से कहता है कि जो बच्चा पैदा होता है, जो बच्चा भी पैदा होता है, इसके सर के शिकनों में और पेचों में शुरू 5 आयतें लिखी हुई होती हैं। सूरह मुल्क अपने कारी को अजाब से बचाती है। एक सहाबी का अजीब गरीब वाक्य, तो ये वाक्य आया है इब्न अब्बास से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल की सहाबी ने एक कब्र पर खेमा लगाया, उनको मालूम न था कि यह कब्र है। फिर देखते हैं वो क्या देखते हैं कि वो किसी आदमी की जो कब्र है सूरह मुल्क की तिलावत कर रहा है। काम भी लगा दे, कब्र से मालूम नहीं था, अंदर से आवाज आ रही, मालूम है कि कब्र है। पढ़ रहा था सुनते सुनते पूरी तिलावत सूरह मुल्क पूरा पढ़ ली। इस सब ने अल्लाह के लोग हिम्मत में हाजिर होकर वाकया बयान किया, अल्लाह के रसूल में खेमा लगाया था, वहाँ मालूम मुझे खबर थी। तो एक शख्स है जो पूरा सूरह मुल्क पढ़ लिया था वैसा। तो अल्लाह ने फरमाया कि ये सूरत अजाब से रोकने वाली, नजात दिलाने वाली है, ये इसको खबर से अजाब बचा रही है। यानी इस आदमी की इस तरह सूरत अपने आप को दोहरा दोहरा कर इसकी सिफारिश कर रही है और अजाब खुदनंदी उसको आने नहीं दे रही, देख रहे। तो इससे पहले बात आई थी, इसका नाम मुंजिया है, इसका नाम मानिया है। आगे रात को सूरह मुल्क पढ़ने वाला बड़ा अजीम और दर्जे का सवाब कमाता है, और सिर्फ मैयत के पेट पाँव सर हर अजाब को हर उजू को अजाब को उससे बचाती है। तो अजाब के फरिश्ते आए तो बोले कि जो है इसको अजाब नहीं देना क्योंकि ये रोज पढ़ता था। फिर अल्लाह से जाकर कहते हैं, अल्लाह तेरी किताब में तू मुझे नाजिल किया है क्या नहीं है, फिर तेरी किताब में हूँ तो ये उसकी तिलावत करता था इसलिए इसको अजाब से बचा, उसकी सूरत की सिफारिश की वजह से अल्लाह ताला उसको अजाब से बचा देता है। तो वह सूरह तबारक ही मानियतुन ही तमनो, मानियतुन तमनो, ये रोकने वाली है अल्लाह के हुक्म से अजाब अल-कब्र से। वो तिरुदिन मिन कब्ल रास से आती है, कहाँ से आती है, उसके सर की तरफ से। अल्लाह से भी लग सबके तरफ आने का नहीं आना चाहिए, कहते अजाब आता है सर की तरफ से उसको रोकती है। एक शख्स के पास खबर में अजाब के फरिश्ते सर की तरफ से आए, उसने कहा तुम्हारे लिए कोई राह नहीं आने के लिए। वक़द वा फी सूरतिल मुल्क, वो दिमन के बेरजले ही, फिर उसके बाद पैरों की तरफ से आए, पैरों के आने पर कोई रास्ता नहीं क्योंकि ये शख्स हम पर खड़े होकर पढ़ता था। फ़क़द क़ालत रिजलाहु ला सबील लकुम अलैह इन्नहु कान यकूमु बी, ठहर कर पढ़ता था इसने। फमाना थू बिज़्निल्लाह मिन अज़ाबिल क़ब्र, वही फ़ित तौरात सूरतुल मुल्क, ये शख्स हम पर खड़े होकर सूरत पढ़ता था तो अल्लाह की सूरत अपने कारी को दफ डालेगी। इस सूरत का नाम तौरात में सूरतुल मुल्क है।
जिस जरूरत को पड़ेगा, और इसने बहुत ज्यादा बेहद उम्दा कमाई कर ली है। रिटर्न हुआ इनसे अलग कल पड़ेगी। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لكوننا من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي إنك على كل شيء قدير أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك لنا وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله تو آج ہمارے انعامدار صاحب کی طرف سے دعوت ہے تو سب لوگ جو ہے افطار کر کے کھاؤ تو جو لوگ کھلانے والے ہیں ان کا دل خوش ہوتا ہے کھلانے سے معلوم روزانہ کھلانے والے